हेलो एवरीवन, आज मैं आपको 10वीं क्लास की लिटरेचर बुक फुटप्रिंट्स विदाउट फीट की चैप्टर नंबर 2 द फीट स्टोरी की डिटेल समरी बताने वाली हूँ, जिसके राइटर है मिस्टर रस्किन बॉन्ड। पहले इसको इंग्लिश में समझने की कोशिश करेंगे, फिर हिंदी में। देन स्टार्ट इन इंग्लिश। दिस स्टोरी इज अबाउट 15 ईयर्स ओल्ड कीप एंड 25 ईयर्स ओल्ड अनिल, हु वॉज अ राइटर एंड हु वॉज स्ट्रगलिंग टू राइट फॉर अर्निंग मनी, and who liked to watch wrestling match. And in this story, the thief told his name Hari Singh, and he used to change his name every month so that nobody can identify him and police can't catch him. And when Anil was watching a wrestling match, and Hari Singh came and tried to befriend with him, and Hari Singh told him that you look like wrestler, why don't you wrestle? Anil replied that you also look like wrestler, why don't you wrestle? And Hari Singh told, can you hire me? I need some work. Then Anil said that I am not able to pay you, so I can't hire you. And then Anil started going from there, and Hari Singh called him and said him, can you please give me some food? Anil's heart melted there, and he decided to hire him, and he said to Hari Singh that I will not be able to pay you, but I will teach you how to write and how to add numbers, and also I will teach you how to cook delicious food. And then he took Hari Singh in his room, and he said that you have to do all household, and I will pay you a rupee for daily, and you have to go to market for bringing vegetables, clean the room. And then they started living happily. One day Anil brought a bundle of note, and he put it under his mattress, and Hari Singh happened to notice it, and he decided to steal it. And after having dinner, Anil was asleep. Hari Singh waked up, and he stole the money, and he went to train station to catch the Lucknow Express. And when he was standing, and then the train arrived, and Hari Singh was thinking that he should not betray a innocent person, and he should not break the faith of Anil. So he missed the Lucknow Express. He came out from the station, and when he was roaming in the market, it started raining heavily, and his pajamas and kurta wedged in his body. And he went back to Anil, and he put the money under the Anil's mattress, and he slept. In the morning, Anil woke up, but Hari Singh woke up a little late, and Anil made the tea himself. And when Hari Singh woke up, Anil gave him a 50 rupee note, and when Hari Singh took it, Anil said that he got the money to publish a article. And when Hari Singh took the money, it was wet, and he realized that Anil got to know everything, but there is no any expression of angriness, sadness and guilty feel. And then Anil went to his office. So moral of this story is that the values of the relationship and the humility. So अब हिंदी में समझने की कोशिश करते हैं. So ये रस्किन बॉन्ड द्वारा लिखी गई एक कहानी है, जो कि एक चोर के बारे में है. इस स्टोरी में इस चोर ने अपना नाम हरी सिंह बताया है, जो कि 15 साल के हैं, और अनिल जो कि एक राइटर है वो 25 साल के हैं. उनको रेसलिंग देखना बहुत पसंद है, एवं वो एक दिन रेसलिंग मैच देख रहे थे, तो हरी सिंह वहां पे
उनको नोटिस करते हुए उनके पास आए और उनसे दोस्ती करने की कोशिश की और उन्होंने अनिल को कहा कि वो उसको हायर कर ले। तो अनिल ने बोला कि मेरे पास तुम्हें पे करने के लिए पैसे नहीं है, तो मैं तुम्हें हायर नहीं कर सकता हूँ। उसके बाद अनिल वहाँ से जाने लगे तो हरि सिंह ने उनको पीछे से बुलाया और कहा कि तुम मुझे कुछ खाने के लिए दे सकते हो। तो यहाँ पे अनिल को थोड़ा सा इमोशनल लगा, तो उन्होंने डिसाइड किया कि इसको हायर कर लेता हूँ। फिर उन्होंने हरि सिंह को कहा कि मैं तुम्हें पे तो नहीं कर सकता, लेकिन मैं तुम्हें नंबर्स को जोड़ना, लिखना और खाना बनाना सिखा सकता हूँ। तो उसके बाद वह अनिल हरि सिंह के साथ अपने रूम में चले गए और उन्होंने उनको बताया कि क्या क्या करना है, उनको मार्केट से वेजिटेबल्स लाना, घर को साफ करना, और इसके लिए उनको हर रोज 1 रुपये अनिल देंगे। फिर एक दिन अनिल ऑफिस से आए और उनके हाथ में एक बंडल था और उन्होंने अपने मैट्रेस के नीचे उसको रखा। उसके बाद जब लेकिन उसको रखते हुए हरि सिंह ने देख लिया और हरि सिंह ने सोचा कि रात को इसको छुड़ाया जाए। उसके बाद जब अनिल डिनर करने के बाद सो गए तो हरि सिंह उठे और उन्होंने मैट्रेस के नीचे से पैसे निकाल लिए और स्टेशन पहुंच गए। लखनऊ एक्सप्रेस से वह जाने वाले थे और जब लखनऊ एक्सप्रेस स्टेशन के अंदर आया तो उनके दिमाग में एक शंका थी कि वो एक निर्दोष आदमी को ढूंढ रहे हैं और उसको अनिल का विश्वास नहीं तोड़ना चाहिए था, क्योंकि अनिल ने उनको नंबर जोड़ना एवं लिखना सिखाया और खाना डिलीशियस खाना बनाना सिखाया, जिस ये सब उसकी लाइफ को चेंज कर सकते हैं। तो ये सोचते हुए वह स्टेशन से निकले और मार्केट में जब वह मार्केट में घूम रहे थे तो अचानक से भारी बारिश शुरू हो गया। तो वह अनिल के पास वापस चले गए और उन्होंने पैसे वही रख दिए जहाँ पे वो रखा हुआ था। उसके बाद अनिल सुबह उठे, लेकिन हरि सिंह थोड़ा लेट उठे। अनिल ने खुद ही चाय बनाया और जब हरि सिंह उठे तो उन्होंने उसके सामने 50 रुपये का नोट रखा और कहा कि अब से तुम्हें रोज 50 रुपये का नोट मैं पे करूँगा। और हरि सिंह ने जब उस नोट को लिया तो वो थोड़ा सा गीला था और इससे हरि सिंह को महसूस हुआ कि अनिल को सब कुछ पता चल गया है, लेकिन उनके एक्सप्रेशन से कोई भी गुस्से का भाव या अफसोस या ऐसा कोई भी भाव नजर नहीं आ रहा था। और इसी सीन पर ये कहानी एंड हो जाती है। और इस कहानी का मोरल है कि किसी भी रिलेशन की एक वैल्यू और ह्यूमैनिटी का वैल्यू सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। थैंक यू।